गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब भी अच्छे होंगे। सो गाइस, तो आ गई हूँ मैं आप लोग का रिक्वेस्ट वीडियो लेकर। और आज का जो रिक्वेस्ट है वो है स्नीजिंग चैलेंज। और स्नीजिंग चैलेंज मैं किसके साथ करने वाली हूँ पता है? आपने मेरी और भी वीडियो स्नीजिंग की देखी होगी, लेकिन स्नीजिंग चैलेंज जो मैं करने वाली हूँ वो मतलब आज मैं कुछ और के साथ करने वाली हूँ। तो वो न्यू है, तो देखते हैं आगे वीडियो में मैं बताऊंगी, मतलब दिखलाऊंगी मैं किसके साथ आज स्नीजिंग करने वाली हूँ। तो आज का मैं वीडियो शुरू करने जा रही हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो पास में बेल आइकन है उसे भी मत भूलिएगा, जिससे मेरी वीडियो आप लोगों के पास पहले आ जाएगी। तो चलते हैं आज का वीडियो शुरू करने। तो वीडियो शुरू करने तो जा ही रहे, तो चलिए दिखलाऊंगी आगे कि मैं किससे स्नीजिंग करने वाली हूँ। तो चलते हैं वीडियो शुरू करने। तो मैं आ जाती हूँ पास में और तो गाइज मैं दिखलाने वाली हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये टॉवेल, मतलब छोटी वाली टॉवेल है। हैंड कर्चिफ के साथ भी कर सकते हैं, समझिए हैंड कर्चिफ के बराबर ही है, छोटी सी टॉवेल है। तो मैं आज इससे स्नीजिंग करने तो चलते हैं, आज का वीडियो शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट इट। देखते हैं इससे आज मतलब छिके आती हैं या नहीं। बाप रे, इतनी बुद्धि हो रहा है। मुझे तो बहुत हंसी भी आ रही। कितने गुदगुदी आ रहे, गुदगुदी टाइम से हो रहे। आँख में आंसू तो आने लगे गुदगुदी के साथ, मतलब देखिए कोना में ले रखी हूँ, पतली सा कोना में, सॉफ्ट है बहुत, मतलब बहुत सॉफ्ट है ये। तो देखते ऐसा तो कुछ अभी ऐसा तो लग नहीं रहा है छींके आएंगे, लेकिन फिर भी मैं ट्राई कर रही हूँ। बस थोड़ी सी गुदगुदी लग रही है। बस देखिए क्या है, मैं रख देती हूँ इसे। एक्चुअली में इससे क्या है ना कि मतलब हुआ क्या है,
इस टॉवल से करने का मतलब ये मेरी खुद की चॉइस थी। आप लोगों ने मतलब बोला था कि वॉश बेसिन के पास स्नीजिंग करने का, तो मैं वॉश बेसिन के पास तो नहीं की हूँ, मैं यहाँ पर करके मतलब स्नीजिंग कहीं पर भी कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे करके मैं देख रही हूँ कि मैं मतलब हो रहा है कि नहीं, कहीं भी तो करना ही है। तो अगर मैं अभी तो मैं टॉवल से करके देखी हूँ, इससे तो स्नीजिंग मतलब ठीक से हुए नहीं है मेरे, मतलब ऐसा फील हल्का हल्का आया लेकिन हो नहीं पाया ढंग से। तो सॉरी, मतलब पूरी तरह से मैं ये छीके ला नहीं पाई, तो कोशिश करूँगी मैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर मैं कुछ किसी और मतलब चीज़ से करने की कोशिश करूँगी, देखती हूँ मैं। अगर आप लोग मतलब कमेंट अपना करके बताइएगा, अगर आप लोग बता सकते हैं कि और किससे करना चाहिए तो मैं करूँगी, जिससे मतलब अच्छे से खुल के मतलब छीके आ जाए। तो सो गाइज, तो रहने देते हैं। और आप लोगों से मिला हुआ बहुत दिन हो गया था, तो मैं चली सोची कि क्यों ना आप लोग का रिक्वेस्ट वीडियो से ही शुरू करते हैं। गाइज मैं तो बहुत पीछे चली गई हूँ, मैं 2 साल से मैं अपने चैनल पर हूँ, लेकिन गाइज मैं अपने चैनल पे 2 साल से हूँ, बट मेरे वॉच टाइम भी कंप्लीट नहीं हुए। और तो और मैं मेरे जैसे बेवकूफ़ को मुझे पता भी नहीं था कि 1 ईयर में मतलब 365 डेज में मतलब वॉच टाइम पूरा करना होता है। और ये बताइए, मैं तो वीडियो लेकर जल्दी आती नहीं थी और मुझे पता भी नहीं था कि मतलब ऐसा है। मैं तो समझ रही थी ये शायद कभी भी मतलब वॉच टाइम कंप्लीट होगा तो हो जाएगा, तो मैं आराम आराम से वीडियो लाती थी। लेकिन अब मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि मैं अपने लिए टाइम नहीं निकाल पाई, और आज मैं 2 साल से हूँ और मेरी वॉच टाइम भी कंप्लीट नहीं हुए। अब मैं पीछे बहुत हो गई हूँ और पता नहीं मैं अब आगे भी मेरी वॉच टाइम पूरी हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। अगर आप लोग चाहेंगे तो ज़रूर हो जाएगी, क्योंकि अब यूट्यूब की नई अपडेट आने वाली है फरवरी से, जो शायद आप लोग को पता हो। मतलब कि अब 4000 वॉच टाइम की जगह 8000 वॉच टाइम चाहिए गाइस। 4000 कंप्लीट नहीं कर पा रही हूँ, 8000 कहाँ से करूँगी। सो गाइज प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करो, ताकि मैं कम से कम जो अपडेट न्यू आने वाली है मतलब 27 से जो आने वाली है, 2027 से जो आएगी, उससे पहले जो टाइम मिलेगी जो मंथ में मुझे, उसमें अगर मैं कंप्लीट कर पाती हूँ अपना वॉच टाइम पुराना वाला में 4000 तो हो सकता है। अगर नहीं हो पाया तो फिर मैं बहुत पीछे हो जाऊंगी। मुझे पता नहीं था, सचमुच नहीं पता था कि मतलब इस तरह का कि वॉच टाइम कंप्लीट करना होता है। तो 1 ईयर में मतलब जब से स्टार्ट किया था तो 2 साल हो गए हैं, तो इसका मतलब क्या आप लोग बताना। मुझे बहुत रोना आ रहा है, मैं क्या करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे। सो गाइस, तो आज का जो वीडियो है बताना आप लोग कैसा बना है कमेंट में। फिर मैं आप लोगों का रिक्वेस्ट वीडियो लेकर आऊंगी, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, लॉट्स ऑफ लव।